8 बादाम, 4 काजू, 2 अखरोट, 10 से 12 किशमिश, 2 अंजीर, 4 खजूर, 10 पिस्ता के दाने, एक बड़ा चम्मच के करीब पंपकिन सीड्स। इन सबको रात को सोते समय पानी के अंदर भिगो दीजिए और सुबह पानी को गिराकर इन सारी चीज़ों को 1 कप दूध के साथ मिक्सी में डालकर इसमें जरा सा केसर और जरा सा शहद मिलाकर एक बार अच्छे से घुमा लीजिए। मैं कह रहा हूँ 21 दिन लगातार गिनकर इसे पी लो। जो ये कहता है ना कि हमेशा कमजोरी बनी रहती है, हमेशा थकान बनी रहती है, काम करने का मन नहीं करता, शरीर में जान ही नहीं रहती, भूल जाओगे इन